सो हेलो गाइस, वेलकम टू दिस सेशन ऑफ वेदांत टू। हाउ आर यू ऑल डूइंग? कैसा चल रहा है दोस्तों सब कुछ? या सो बेसिकली वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द पेपर ऑफ हरियाणा इन दिस पर्टिकुलर सेशन। सो आई वेलकम ऑल ऑफ यू टू दिस सेशन ऑफ वेदांत टू। सो फर्स्ट टेल मी, हाउ आर यू ऑल डूइंग? एवरीथिंग इज फाइन, एवरीथिंग इज ग्रेट। चलो, सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? ठीक, सो द एक्टिविटीज इन द प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी सेक्टर आर इंटरडिपेंडेंट, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। वर्कर्स इन द टर्शियरी सेक्टर डू नॉट प्रोड्यूस गुड्स, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। वर्कर्स इन द टर्शियरी सेक्टर दे डोंट प्रोड्यूस एनीथिंग। थर्ड, इरीगेटिंग ही इज फील्ड बाई अ फार्मर, इज इट एन इकोनॉमिक एक्टिविटी? सो बच्चा, इट इज इरीगेटिंग। वॉट इज द मीनिंग ऑफ इरीगेशन? जस्ट वॉटरिंग द फील्ड। सो इसमें इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या हुई? खेतों में पानी देना इज नॉट एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। So C is the correct answer, right? So the correct answer of this question is C, not D. Irrigation hai, farming nahi hai. So where was the Indian National Congress founded in 1885? So 1885 mein Indian National Congress kaha found kiya gaya tha? So it's very simple, Bombay. The first session happened in Bombay. Earlier it was scheduled to happen in Pune, but it was shifted to Bombay. Next. The first DMU train of India with solar power coaches was launched in which of the following stations? So the first solar power engine was waved off from Kerala. ठीक है, but it is talking about the coaches, so it was the Safdarjung railway station in Delhi. 1928, whose image was used to popularize baby products in India? So ये भी the print culture. So it is C, Lord Krishna. Very very simple. Right, Lord Krishna is a symbol of childhood. ठीक है, so C, Lord Krishna is the correct answer. Right, where was the cattle plague spread in 1890? So the cattle plague is also known as the Rinderpest. Right, and the Rinderpest led to the death of 90% of cattle in Africa. So B, Africa is the correct answer for this question. ठीक है, next. From AD 768 to 770, who introduced the hand printing technology in Japan? So who introduced the hand printing technology? So if you would have not known the correct answer, you could have eliminated the wrong answers. So Japanese are Buddhist, right? Buddhist missionaries went to the Japan and then they developed the printing technology through hand. So D is the correct answer. Not Chinese. Government kahan se aa gayi bhai? Japan ki baat ho rahi. Wood block printing was in China. China mein wood block printing thi, not hand printing. राइट, थोड़ा सोच के चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। अ कंट्री विच इज नॉट रिपब्लिक इज नॉट अ डेमोक्रेटिक। राइट, अ स्टेट विच हैज इलेक्टेड हेड इज कॉल्ड एज रिपब्लिक। इन ब्रिटेन किंग क्वीन इज द हेड ऑफ द स्टेट एंड यूएसए हैज इलेक्टेड हेड। फिर से सोच के बताना, मैं आपको टाइम दे रहा हूं। अ कंट्री विच इज नॉट रिपब्लिक इज नॉट डेमोक्रेटिक, पहले ही स्टेटमेंट में पता चल गया। सो ए इज द इनकरेक्ट ऑप्शन। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। Which state has the highest national park in India out of the following? So, bachcha, this question was confusing. This is not highest, this is maximum. So, which state has the maximum number of national parks in the country? It is C, Madhya Pradesh. Absolutely correct, right? So, Madhya Pradesh mein sabse zyada national parks hain because most of the forests are found in Madhya Pradesh only. Very good. Who said state is association of associations? स्टेट इज द एसोसिएशन ऑफ एसोसिएशन। इट्स वेरी इजी, आई गेस ये भी मैंने पढ़ा चुका हूं मैं यूट्यूब के ऊपर। ठीक है, सो डी, एरिस्टोटल इज द करेक्ट आंसर। इट इज अराउंड 73 आई गेस, बट नॉट, आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर। सो विच ऑफ द फॉलोइंग हिल स्टेशन इज वन ऑफ द, मैंने पढ़ाया था याद है मुझे, इको हॉटस्पॉट इन इंडिया। इकोनॉमिक्स में मैंने पढ़ाया था जो वो लास्ट सेशन, सेकेंड लास्ट सेशन इकोनॉमिक्स का, उसमें विच ऑफ द फॉलोइंग हिल स्टेशन इज वन ऑफ द इको हॉटस्पॉट इन इंडिया। राइट, सो इको हॉटस्पॉट आखिर होता क्या है? जहां पे इकोलॉजिकली ज्यादा लोग मिल सकते हैं, ठीक है, ज्यादा टाइप के वेजिटेशन और नेचुरल कवर्स मिल सकते हैं। सो द्रास, इट इज अ वेरी कोल्ड एरिया, वहां तो मिलेगा ही नहीं कभी भी। सो ए इज नॉट द करेक्ट आंसर। पंचमढ़ी इज ऑल्सो वेरी रिच इन वेजिटेशन, बट अम्बोली इन महाराष्ट्र इज द रिचेस्ट। Right, so it is the biggest eco hotspot in India. Who personified the Statue of Liberty as a female figure? So
स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को एज अ फीमेल फिगर किसने डिनोट किया था? सो इट वॉज द फ्रेंच आर्टिस्ट, राइट? ए इज द करेक्ट आंसर. एंड वट वॉज दिस नेम? कमेंट बॉक्स में बता दो. विच ऑफ द फॉलोइंग इज इन इज करेक्टली मैच्ड, राइट? विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्टली मैच्ड? कोयना डैम इज इन कोयना रिवर, मेत्तूर डैम इज इन गोदावरी रिवर, प्रवरा डैम इज इन कावेरी रिवर, बट द नरोरा डैम इज ऑन द गैंगेज रिवर, राइट? सो नरोरा इज इन उत्तर प्रदेश एंड इट इज द तराई रीजन ऑफ गंगा. तराई रीजन है गंगा का. सो डी नरोरा इज द करेक्ट आंसर. प्रवरा डैम इज ऑन प्रवरा रिवर विच इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ गोदावरी. ठीक है, सो प्रवरा रिवर इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ गोदावरी बट द प्रवरा डैम इज और लोकेटेड ऑन द प्रवरा रिवर. सो दैट इज वाई डी इज द करेक्ट आंसर, राइट? डी ही होगा, नरोरा इन गैंगेस. प्रवरा इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ गोदावरी रिवर. ठीक है, सो कंपेयरिंग डिफरेंट कंट्रीज एज पर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेसिस ऑफ रैंकिंग, राइट? सो क्या क्या इसमें से बेसिस ऑफ रैंकिंग हो सकता है? इज इट द लिटरेसी रेट ऑफ द पीपल? इज इट द हेल्थ स्टेटस ऑफ द पीपल? इज इट द पर कैपिटा इनकम ऑफ द पीपल? टू कंपेयर द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, लिटरेसी रेट इज काउंटेड, हेल्थ स्टेटस इज ऑल्सो काउंटेड एंड पर कैपिटा इनकम इज ऑल्सो काउंटेड. सो डी इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन ऑल्सो. वेरी सिंपल. सो मैच द फॉलोइंग कॉलम्स विथ ए एंड बी इन द करेक्ट मैनर. ठीक है, सो वाई टू वेस्ट द टाइम, जस्ट सी द आंसर. द मैनचेस्टर ऑफ इंडिया इज अहमदाबाद, राइट? द सनराइज इंडस्ट्री इज द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री विच इज ग्रोइंग राइट नाउ. द नेचुरल फाइबर इज द जूट एंड द सिलिकॉन वैली इज द बैंगलोर, राइट? सो डी इज द करेक्ट आंसर. वेरी गुड यार. वेयर वॉज द फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस डेवलप्ड इन 1430? तो पहली प्रिंटिंग प्रेस जो है वो किस कंट्री के अंदर डेवलप की गई थी? यू नो इट? वेरी गुड. सो द फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस वॉज डेवलप्ड इन जर्मनी. बहुत ही सिंपल है. नेक्स्ट, on which date Bengal was partitioned by the British government in 1905? ठीक है, तो कौन सा डेट था जिसमें बंगाल को पार्टीशन, जिस डेट को बंगाल पार्टीशन हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है डी, 16th October. Who was the author of the famous book Hind Swaraj? So that was a bonus question for you guys. It's A, Mahatma Gandhi. ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है. वेरी गुड, ग्रेट ग्रेट ग्रेट. नेक्स्ट, थ्रू विच वन ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप ऑफ एशियन कंट्रीज डज द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास? सो दैट इज अ रियली टफ क्वेश्चन, राइट? दैट इज वेरी गुड. इट्स सऊदी अरेबिया, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स एंड ओमान. सो दैट वॉज नॉट अ टफ क्वेश्चन, बेसिकली इट वॉज अ वेरी इजी क्वेश्चन. हाउ वॉज इट इजी? द क्वेश्चन हैज आस्क्ड द एशियन कंट्रीज, राइट? एशियन कंट्री पूछा है. इथियोपिया एंड वेनेजुएला इज नॉट इन एशिया. अफ्रीका एंड साउथ अमेरिका, तो ये तो होगा ही नहीं. इफ इट इज पासिंग थ्रू इंडिया इट कैनॉट पास थ्रू श्रीलंका, सो ये भी नहीं होगा. इफ इट इज पासिंग थ्रू इंडिया इट कैनॉट पास थ्रू बांग्लादेश, सो ये ऑप्शन को भी एलिमिनेट कर सकते हो. ठीक, सो सऊदी अरबिया, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स एंड ओमान. श्याम हैज टेकन अ डोमेस्टिक गैस कनेक्शन फ्रॉम IOC. देखो, इससे ही आपको, इतने से ही आपको आंसर पता चल गया. ठीक है, यू नो द करेक्ट आंसर बाय दिस ओनली. बट लोकल एजेंसी मैनेजर इंसिस्टेड हिम टू परचेज अ गैस स्टोव एट 4000 फ्रॉम देम. Which of the following right does this practice violate under the Consumer Protection Act? See, bhai, right to choose has been denied. Usse jo kharidna hai, wo nahi kharid paya. Simple. Pandu Port is a riverine port developed on which of the following bank of river? So honestly telling, I did not know the correct answer of this question. To mujhe iska answer nahi pata tha. ठीक है? तो ये question तो भाई मेरा भी गलत हो जाता exam के अंदर. मुझे सच में इसका answer नहीं पता था. But it is C, Brahmaputra River. I didn't know the correct answer, but you guys are great. Good. In which of the following areas, Lok Sabha and Rajya Sabha have equal powers? ठीक है, तो Lok Sabha और Rajya Sabha के पास equal powers किस area के अंदर होते हैं? This is a very good question, I guess. It's an excellent question. तो अब इसका answer आप बताओ. Is it legislative? Is it financial? Is it कई मारा था. गुड. इज इट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और इज इट द एग्जीक्यूटिव पावर? सोच के बताना आंसर, एलिमिनेट भी कर सकते हो इफ यू वांट. ग्रेट. सो यस, यू आर करेक्ट. इट्स सी, द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, बिकॉज द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल इज ऑल्सो प्रेजेंटेड इन आइदर ऑफ द हाउसेस. बाकी नहीं कर सकते. विच इज द अदर नेम ऑफ सह्याद्री रेंज? बताओ भाई.
सह्याद्री का मतलब बताओ जल्दी से क्या होता है? सह्याद्री इज वेस्टर्न घाट्स माय फ्रेंड्स। सह्याद्री इसलिए बोलते हैं, सह्याद्री का मतलब होता है वेरी बेनिवोलेंट, ठीक है, जो बहुत अच्छा दोस्त हो, ठीक है। तो इसलिए इसको बोलते हैं बिकॉज इट हेल्प्स इन द मॉनसून, तो मॉनसून लाने में मदद करता है, इसलिए हम इसे सह्याद्री बोलते हैं। नेक्स्ट, हु फाउंडेड द स्वराज पार्टी विद इन द कांग्रेस, फॉर्मड इन 1923 एंड फॉर्मड बाई सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू। सो डी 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 इज द करेक्ट आंसर। वेरी गुड, वेरी गुड। सो दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन। आयरन ओर एंड मिनरल एरियाज इन इंडिया, मैच इट विद द करेक्ट स्टेट्स। स्टेट्स के साथ मैच करना है तो आप खुद ही सोचो, जो टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं इसमें। सो ए इज द करेक्ट आंसर बिकॉज कर्नाटका कुद्रेमुख माइंस, उड़ीसा कटक, झारखंड सिंहभूम एंड छत्तीसगढ़ बैलाटिला। सिंपल था ये भी, ठीक है। सो ए इज द करेक्ट आंसर। इफ देयर आर टू इकोनॉमी हैविंग सेम पर कैपिटा इनकम ऑफ 50,000, देन कैन वी स्टेट दैट इनकम डिस्ट्रीब्यूशन इन बोथ कंट्रीज शुड बी इक्वल। वन माइट हैव इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम व्हाइल द अदर माइट हैव ग्रेट डिस्पैरिटीज बिटवीन रिच एंड पुअर। नाउ व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट? ओनली वन इज करेक्ट, ओनली टू इज करेक्ट, बोथ वन एंड टू आर करेक्ट, और नन ऑफ दीज। सो बच्चों, बोथ वन एंड टू तो कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। सो वन माइट हैव, देखो अब जब दो कंट्री का पर कैपिटा इनकम सेम है $50,000, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि इनकम डिस्ट्रीब्यूशन सबका बराबर ही होगा, ठीक है। किसी का इनकम 2 लाख है, किसी का 1 लाख है, तब भी अगर उसका आप पर कैपिटा इनकम निकालोगे तो, सॉरी, किसी का 1 लाख है, किसी का 0 है, तब भी आप पर कैपिटा इनकम निकालोगे तो 50,000 ही आएगा, ठीक है। एक, सॉरी, क्या बोल रहा हूँ भाई मैं, सॉरी सॉरी। तो अगर किसी इंसान का इनकम 10,000 है, किसी का 1 लाख है, ठीक है, किसी का 2 लाख है, किसी का 20,000 है, किसी का 8,000 है, सबको अगर आप कंबाइन करके निकालोगे पर कैपिटा इनकम, तो 50,000 आ जाएगा। तो इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि इनकम डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल हो गया, नहीं हुआ ना। तो डिटेल में नहीं जाना, जब इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो, बट ग्रेट डिस्पैरिटीज भी हो सकती है रिच और पुअर के बीच में। हो सकता है 10 लोगों की सैलरी 10,000 हो, बाकी की 2-2 लाख हो, ठीक है, तो तब भी आप देखोगे रिच और पुअर के बीच में गैप बढ़ गया, 10 के 10,000 हैं और 10 के 1 लाख है, ठीक, तो गैप बढ़ सकता है। बी इज द करेक्ट आंसर। इन 1772 हु रिमार्क दैट द डिमांड ऑफ इंडियन टेक्सटाइल्स कुड नेवर रिड्यूस इन, सो इट वाज हेनरी पटेल, ठीक है, नाम बड़ा मस्त है। चलो, सो चूज द ग्रुप ऑफ स्टेट्स हैविंग द कोलिशन गवर्नमेंट। तो भाई किन किन स्टेट्स के अंदर कोलिशन गवर्नमेंट अभी फंक्शन कर रही है? तो द करेक्ट आंसर इज हरियाणा एंड महाराष्ट्र। उड़ीसा में बीजू पटनायक की पार्टी है, बीजेडी, और मध्य प्रदेश में प्योर बीजेपी की पार्टी है, ठीक है। नो नितेश, इट इज नॉट सिमिलर। सो हरियाणा एंड महाराष्ट्र दोनों जगह पे। विच इज नॉट द एम ऑफ लिबरलाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन? मोर प्रोडक्शन एट ऑल लेवल, इंक्रीज इन द ट्रेड ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, जनरेशन ऑफ मोर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, इंक्रीज द सब्सिडीज टू द पुअर एंड डिप्राइव्ड सेक्शन ऑफ द सोसाइटी। इसका ग्लोबलाइजेशन से कोई लेना देना नहीं। ग्लोबलाइजेशन इज जस्ट इंटरलिंकिंग ऑफ मार्केट, तो पुअर और रिच को पैसे वैसे देने में इससे कोई लेना देना नहीं, ठीक है। द डीपेस्ट लैंड लॉक्ड पोर्ट इन इंडिया, सो इट इज द डी विशाखापट्टनम पोर्ट। बुक का स्टेटमेंट है, सिंपल। नाउ विच टू ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू? इंडिया इज अ यूनिटरी स्टेट, इंडिया इज अ फेडरल स्टेट, इंडिया इज अ यूनियन ऑफ स्टेट, और इंडिया इज फेडरल स्टेट यूनिटरी, इंडिया इज फेडरल यूनिटरी फेडरल स्टेट, ठीक है। बच्चे हर्ष अभी तो नहीं है यार, थोड़ा टाइम लगेगा। सो इट इज 3 एंड 4। इंडिया इज नॉट अ यूनिटरी स्टेट, इंडिया इज अ यूनियन ऑफ स्टेट्स, देर इज अ डिफरेंस इन दैट। नहीं, हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। इंडिया इज अ फेडरल स्टेट, नो, इंडिया इज नॉट एट ऑल अ फेडरल स्टेट, इंडिया इज अ यूनियन ऑफ स्टेट्स एंड इंडिया इज फेडरल स्टेट एट यूनिटरी फेडरल लेवल। सो बी इज द करेक्ट आंसर। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग रिफ्लेक्ट सिचुएशन वेयर अ पर्सन इज एम्प्लॉयड बट डू नॉट कंट्रीब्यूट इन एडिंग टू द टोटल प्रोडक्ट? तो एम्प्लॉयड है बट वो टोटल प्रोडक्ट में कंट्रीब्यूशन नहीं दे पा रहा है, सो इट इज बी, इट इज गाइस एन एम्प्लॉयमेंट, क्योंकि अगर वो नहीं भी होता तब भी उतना ही कंट्रीब्यूशन होता, तो उसका आने का कोई फायदा ही नहीं हुआ, बिल्कुल जीरो कंट्रीब्यूशन है। Yeah. So the efforts made to increase farm production in order to meet the requirement, growing demand of increasing population is called agricultural quotient. Yes, beta. Maharashtra State Board for 9th and 10th. Manoj, that will be the only option. Chapter 4 agriculture. Yes.
So the efforts have been made to increase farm production in order to meet the growing demand of increasing population is called agricultural development. ज्यादा population को cater करना development ही तो होता है. Simple. Who decides the nature of a bill in Lok Sabha? हलवा question आ गया. Speaker of the Lok Sabha. C is the correct answer. बिल्कुल ही हलवा था भाई. कितने questions हुए? खत्म ही है बस. So which is the other name for civil code of 1804 in France? तो फ्रांस का जो 1804 का सिविल कोड है वो तो बहुत ही इजी था. व्हाट इज द अदर नेम ऑफ सिविल कोड ऑफ फ्रांस? दैट इज द नेपोलियनिक कोड. वेरी गुड मैथ प्रॉब्लम सॉल्वर. एब्सोल्युटली करेक्ट. सी नेक्स्ट. व्हाट इज सॉरी व्हिच एजेंसी ऑफ यूनाइटेड नेशंस गॉट नोबेल पीस प्राइज फॉर 2020? ठीक है. सो सो बताओ विच एजेंसी ऑफ यूनाइटेड नेशंस गॉट द चैट्स बड़े लेट आ रहे हैं. वेरी गुड. सो विच एजेंसी ऑफ यूएन गॉट द नोबेल प्राइज फॉर पीस 2020? सो इट इज इट द यूनाइटेड नेशंस इंटरनेशनल चिल्ड्रन इमरजेंसी फंड? इज इट द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन? बच्चा क्लास 9th एंड 10th बोथ मनोज. Is it the WFT, World Food Program, or is it the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization? So C, WFP is the correct answer. In which of the following state India's first textile university will be set up? So obviously baat hai, eliminate bhi karte hai, to Gujarat tick karke aate. Pehli textile university set up hone wali hai by 2024 aur ye hone wali hai Gujarat ke andar. So B, B, B is the correct answer. Which country has a tradition which once a speaker always a speaker? ठीक है. सो यार ये क्वेश्चन बहुत ही टफ था. इट वॉज रियली अ टफ क्वेश्चन एंड द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज डी, यूके. सूरत. वेरी गुड. ठीक है. सो इट इज डी, द यूनाइटेड किंगडम. क्योंकि वहां जो एक बार स्पीकर बन जाता है वो हमेशा स्पीकर रहता है. वहां हमारे जैसा नहीं होता कि एवरी टाइम व्हेन द गवर्नमेंट चेंजेस द स्पीकर ऑल्सो चेंजेस. ठीक है. तो वहां ये सिस्टम फॉलो नहीं होता. So what was the main aim theme of the book Istri Dharm Vichar written by Ram Chadda? So Istri Dharm Vichar ka matlab kya tha? So iska matlab tha to teach women how to be obedient wives. Theek hai? To teach how to react against injustice nahi, behave in the family nahi, western world se compete karna bilkul nahi. That is it from this session of Vedantu. And we have discussed the Haryana NTSC paper of 2020. Right? So in my opinion, 150 will be the cutoff marks for Haryana. But yes, definitely we will go up with plus minus 5. Itna to hum cover karke hi chalenge. So my personal opinion is, if you are above 145, 146, then you can start preparing for stage 2. ठीक है. तो आप stage 2 के लिए prepare करना बिल्कुल शुरू कर सकते हो. ठीक है. If you are from EWS category, then my opinion will be around 110 for the cutoff. So thank you, bachcho. Thank you very much.